हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर। ऑलरेडी हमने 3 पीरियड्स कवर कर लिए। नाउ इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस द न्यू क्लासिकल एज। बहुत ही इंपॉर्टेंट एज है। ज़्यादातर लोग का कंफ्यूज कर जाते हैं इस एज में, बिकॉज इस एज के 3 सब एजेस इसके अंदर आ जाते हैं। डिफरेंट नामों से पहचाना जाता है इसको, न्यू क्लासिकल एज को। सो बेसिकली इसके अंदर रेस्टोरेशन भी आ जाता है, अगस्टन एज भी आ जाता है, या इसको एज ऑफ सेंसिबिलिटी, एज ऑफ जॉनसन भी कहा जाता है। दूसरे नाम भी है एज ऑफ इनलाइटनमेंट या एज ऑफ रीज़न भी कहा जाता है। सो आपने कंफ्यूज नहीं करना। बेसिकली न्यू क्लासिकल एज है और फर्दर इसके अंदर सब एजेस के अंदर वो आ जाते हैं। डिटेल के साथ डिस्कस कर लेंगे आज की इस वीडियो में। सो लेट्स बिगिन। सो टाइम ड्यूरेशन जो है नियो क्लासिकल एज का 1660 टू 1790 है, राइट। सो इंट्रो देखते हैं नियो क्लासिकल एज का। सो ये नाम कहाँ से आया, नियो क्लासिकल का क्या मतलब है। सो ये नाम आया हुआ है, न्यू मीन न्यू एंड क्लासिकल रिफर्स टू द रोमन एंड ग्रीक क्लासिक्स, या रोमन एंड ग्रीक लिटरेचर की तरफ उनको क्लासिकल। सो इस एज में यस इन्होंने इंस्पिरेशन ली फ्रॉम द क्लासिक्स और उसको न्यू वे में रिप्रेजेंट किया। सो न्यू क्लासिकल एज, एज ऑफ रीज़न भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है एज ऑफ रीज़न या इनलाइटनमेंट या सेंसिबिलिटी? इसलिए कहा जाता है बिकॉज लिटरेरी ट्रेंड्स में थोड़ा शिफ्ट आया हुआ था, या लोगों के थिंकिंग पैटर्न में या उनके कॉन्सेप्ट या नोशन में वो इस तरह से कि पिछला जो हमने देखा हुआ था, अपना एलिज़ाबेथन एज या रेनेसां में हमने देखा हुआ था कि जो लिटरेचर था वो इमेजिनेशन की तरफ इंक्लाइन था, जबकि एज ऑफ रीज़न में उन्होंने नलीफाई किया इमेजिनेशन को और फैक्ट्स की तरफ आने लगे, रीज़न की तरफ आने लगे, साइंस की तरफ आने लगे। सो इसीलिए इसको एज ऑफ रीज़न भी कहा जाता है। इट इज़ करेक्टराइज बाय ऑर्डर, एक्यूरेसी एंड स्ट्रक्चर। सो एज ऑफ इनलाइटनमेंट इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन करना स्टार्ट किया और रीजनिंग की तरफ काफ़ी ध्यान दिया। एंड इट इज़ कंसर्न विद द ह्यूमन नेचर, सुप्रीमेसी ऑफ रीज़न रादर देन इमेजिनेशन। ये था ब्रीफ इंट्रो अबाउट न्यू क्लासिकल एज। क्योंकि 18th सेंचुरी बहुत ही इम्पोर्टेंट पीरियड है इंग्लिश लिटरेचर के अंदर, राइट। सो हम लोग देखेंगे डिटेल के साथ। सो कम्बिनेशन ऑफ द टर्म्स न्यू क्लासिकल हमने डिस्कस किया हुआ था कि न्यू क्लासिकल से क्या मुराद है। एंड देन करेक्टरिस्टिक ऑफ न्यू क्लासिकल एज हम डिस्कस कर रहे थे कि ऑर्डर है, एक्यूरेसी है, स्ट्रक्चर है, रीजनिंग के ऊपर बेस करती है। इट इज़ कंसर्न विद द ह्यूमन नेचर और सुप्रीमेसी ऑफ रीजन। एंड देन यूनिटी इन द वर्क्स ऑफ ऑल द राइटर्स। तो हम डिस्कस कर रहे थे कि एज ऑफ रीज़न है, ये लोग एम्फसाइज करते हैं रीज़न पे। सो डिटेल के साथ जो सब एजेस है उनको हम देखेंगे, डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। 3 स्टेजेस है या 3 डिस्टिंक्शन है, रेस्टोरेशन पीरियड, अगस्टन एज और एज ऑफ जॉनसन। सो रेस्टोरेशन एज जो है 1660 टू 1700 का पीरियड है। सो रेस्टोरेशन क्यों कहा जाता है इसको? रेस्टोरेशन इन द सेंस कि मोनार्की रिस्टोर हुआ था इंग्लैंड में। सो रेनेसां में हमने देखा हुआ था कि आफ्टर एलिज़ाबेथ वन, क्वीन एलिज़ाबेथ वन के बाद जेम्स फर्स्ट आए, फिर उनका बेटा चार्ल्स द फर्स्ट आ गए, जबकि रेस्टोरेशन में चार्ल्स द सेकेंड रेस्टोर हो गए टू द थ्रोन इन इंग्लैंड, राइट। सो its symptoms include the dominance of French and classical influence on literature. So सब एजेस को डिटेल के अंदर देखने से पहले मैं एक और चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा, वो है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ न्यू क्लासिकल लिटरेचर की कुछ करेक्टरिस्टिक्स। द फर्स्ट वन इज़ हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ था, ऑर्डर, एक्यूरेसी एंड स्ट्रक्चर। एंड ये टोटली अपोज है
रेनेसा के एटीट्यूड जो कि मॉरल्स के ऊपर बेस्ड था, इमेजिनेशन के ऊपर बेस्ड था, जबकि न्यो क्लासिकल राइटर्स ने रीजन को फोकियत दी है। एंड न्यो क्लासिकल राइटर इज अपोज टू द रेनेसा, दे पोर्ट्रे मैन एज इनहेरेंटली फ्लॉ, जबकि रेनेसा में हमने देखा हुआ था ह्यूमनिज्म की मैन सेंटर है, मैन ये है वो है, एंड दे emphasize the restraint, self control and common sense, right? And some popular types of literature, इसके अंदर पैरोडी, ऐसे, सटायर, लेटर्स, फेबल्स, मिलोड्रामा एक्सेट्रा। सो रेस्टोरेशन, अगस्टन और एज ऑफ जॉनसन तीन सब स्टेजेस है इसके। सो बिगिन विद द रेस्टोरेशन पीरियड 1660 टू 1700। सो रिस्टोर हो गए चार्ल्स सेकेंड टू द इंग्लिश थ्रोन इन 1660 आफ्टर द लॉन्ग पीरियड ऑफ प्यूरिटनिज्म या प्यूरिटन्स जो आए हुए थे, राइट, जो डोमिनेट कर गए थे इंग्लैंड के अंदर। सो न्यू चेंज आ गई इंग्लिश लिटरेचर के अंदर, और जो थिएटर्स जो कि प्यूरिटन्स ने क्लोज कर दिए थे वो रीओपन हो गए, एंड न्यू ग्रुप ऑफ राइटर्स बिगन टू राइट प्लेस। And restoration literature continued to appeal to the heroic ideals of love, honor, particularly on stage, और heroic tragedy के फॉर्म में लिखते थे। फेमस राइटर्स में हमारे पास जॉन ड्राइडन हो गए, जॉन मिल्टन हो गए, विलियम टेम्पल, जॉन लॉक, सैमुअल पेप्सी एंड जीन रेसिन और जीन बैप्टिस्ट। ये दो तो इम्पोर्टेंट नहीं, ये कुछ इम्पोर्टेंट फिगर्स, ड्राइडन को देखेंगे, मिल्टन को देखेंगे और जॉन लॉक को देखेंगे। एंड उनके वर्क्स को, फेमस राइटर के वर्क्स को हम देखेंगे। जॉन ड्राइडन का जो वर्क है क्रिटिसिज्म, लिटरेरी क्रिटिसिज्म में इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, ड्रामेटिक पोइजी उन्होंने लिखा हुआ है, राइट, डोमिनेटिंग फिगर है इस दौर के। एंड ड्राइडन का अनदर जो वर्क है एब्सलोम एंड अखिटोफेल, जो कि एक सटायर है, पॉलिटिकल सटायर, उस दौर के पॉलिटिक्स के ऊपर उन्होंने सटायर किया हुआ है, राइट। एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द अगस्टन एज, जो कि 1700 टू 1750 है। अगस्टन एज क्यों कहा जाता है इस पीरियड को? बिकॉज द पीपल दे थिंक लाइक ऑगस्ट सीजर, राइट। सो इट इज़ मार्क्ड बाय इमिटेशन करते थे क्लासिकल पोइट्स सच एज वर्जिल को, हॉरेस को, उनके वर्क्स को। एंड फेमस राइटर्स ऑफ दिस एज इंक्लूड अलेक्जेंडर पोप एंड जोनाथन स्विफ्ट, जोसेफ एडिसन और फ्रांसिस मैरी। एंड ऑगस्टन एज के इनके वर्क्स को देखेंगे। फेमस राइटर अलेक्जेंडर पोप मॉक हीरोइक एपिक्स लिखते थे। रेप ऑफ द लॉक आप पढ़ेंगे, एंड ही इज़ द डोमिनेंट फिगर एसोसिएटेड विद द एपॉक। जोनाथन स्विफ्ट का गुलिवर ट्रेवल्स हो गया, जो कि एक सटायर है, स्टायरिकल नावल है। एंड डेनियल डेफो, जो कि नावल में इनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है, इज़ कंसिडर्ड द पायनियर ऑफ इंग्लिश नावल, डेनियल डेफो, जिन्होंने रॉबिन्सन क्रूसो लिखा हुआ है। एंड पॉप्स लिटरेरी वर्क, रेप ऑफ द लॉक मैंने आपको बता दिया था, ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म। एंड रॉबिन्सन क्रूसो भी मैंने आपको बता दिया, डेनियल डेफो का। एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द एज ऑफ जॉनसन, जो कि लास्ट स्टेज है 1750 टू 1790। एंड दिस पीरियड मार्क्स द ट्रांजिशन पीरियड है बिटवीन द रोमांटिसिज्म, और इस एज के बीच का यानी ट्रांजिशन पीरियड है। सो इंक्लिनेशन है टूवर्ड्स रोमांटिसिज्म, एंड मच वॉज हैपनिंग अराउंड द वर्ल्ड पॉलिटिकली, चेंजेस आने लगे एज बोथ द अमेरिकन एंड फ्रेंच रिवोल्यूशन टेक्स प्लेस होने लगी। एंड दिस टाइम मार्क अ ट्रांजिशन इन इंग्लिश literature from the structure and formality of neoclassical writers to the emotional ungrounded writings of the romantics, वो हम बाद में देखेंगे रोमांटिक पीरियड के अंदर। एंड फेमस राइटर्स ऑफ दिस एज इंक्लूड सैमुअल जॉनसन, यस, एज ऑफ जॉनसन भी इसीलिए कहा जाता है, प्रोमिनेंट फिगर है।
सैमुअल जॉनसन, एंड देन आगे फर्दर जो फिगर्स है एडवर्ड गिबन, जॉर्ज क्रेबल, रॉबर्ट बर्न्स, विलियम काउपर, थॉमस पेन। यस, ये इम्पोर्टेंट है, ये 3 राइटर्स। अमेरिकन लिटरेचर में भी आप इनके बारे में पढ़ेंगे, थॉमस पेन, थॉमस जेफरसन और बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में। So neoclassical in literature, it brought a sense of decorum, stability to writers, and there were rules to be carefully followed and structure to be upheld. And further, age of sensibility, age of Johnson को age of sensibility भी कहा जाता है. It was the middle of 18th century. एंड सैमुअल जॉनसन प्रोमिनेंट फिगर है, पोइट, क्रिटिक एंड ऑथर। बाकी दूसरे राइटर्स का मैंने आपको बता दिया. सो दिस इज़ ऑल. थैंक यू फॉर वॉचिंग.